यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद। द नेशनल राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया द्वारा 30वीं ऑल इंडिया जीवी मावलांकर शूटिंग चैंपियनशिप 2021 का आयोजन गुजरात राइफल स्टेट एसोसिएशन द्वारा संचालित किया गया, जिसे द अहमदाबाद मिलिट्री एंड राइफल ट्रेनिंग एसोसिएशन राइफल क्लब मिलिट्री एजुकेशन कैंपस अहमदाबाद में आयोजित किया गया, जिसकी शुरुआत 10 अक्टूबर 2021 को हुई थी एवं चैंपियनशिप का समापन 30 अक्टूबर 2021 को हुआ, जिसमें देश भर से चयनित खिलाड़ियों ने चैंपियनशिप में भाग लिया। इस चैंपियनशिप में .177 एयर राइफल, .177 एयर पिस्टल, .22 पिस्टल, .22 राइफल, सेंटर फायर, स्पोर्ट पिस्टल आदि सभी श्रेणी में देश भर से चयनित निशानेबाजों ने चैंपियनशिप में भाग लिया। इस चैंपियनशिप से चयनित खिलाड़ी 64वीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में भाग ले सकेंगे। 64वीं नेशनल राइफल शूटिंग चैंपियनशिप का आयोजन इस बार राइफल एवं पिस्टल का 2 अलग अलग जगहों पर किया जा रहा है, जिसमें राइफल शूटिंग चैंपियनशिप का आयोजन मध्य प्रदेश स्टेट शूटिंग एकेडमी रेंज गोरेगांव भोपाल मध्य प्रदेश में 25 नवंबर से 10 दिसंबर 2021 तक आयोजित किया जाएगा एवं पिस्टल का आयोजन डॉक्टर करनी सिंह शूटिंग रेंज नई दिल्ली में किया जाएगा। धन्यवाद।